दोस्तों, एक लड़का बाइक से जा रहा होता है। नाली में से उसे एक आदमी की चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। फिर ये बिना देरी किए उसमें उतर जाता है और तभी अंदर से एक आदमी बाहर की ओर भागता हुआ आता है। तभी ये बंदा अंदर जाने के लिए उतरता है, लेकिन वहाँ से एक खतरनाक चीज उस पर हमला करना शुरू कर देती है। तभी देखा जाता है कि कारपेट के अंदर कोई एक ऐसी भयानक चीज थी। तो क्या वो चीज थी, जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अभी और आदमी वहाँ पर आ जाते हैं और एक लकड़ी के सहारे और लकड़ी की मदद से उस कारपेट को हटाने की काफी कोशिश करते हैं। तो काफी देर होने के बाद उस कारपेट को हटाया जाता है। तो उसमें से देखा जाता है कि एक खतरनाक मगरमच्छ अंदर से बाहर निकलता हुआ दिखाई देता है।